हेलो मेरे ड्राइवर भाइयों, कैसे हो आप सभी। आई होप आप लोग बढ़िया होंगे। अब आप लोगों को एक नई बात बता रहा हूँ कि अब एक नया कानून आने वाला है जिससे कि ड्राइवर भाइयों को बहुत ही बड़ा नुकसान होने वाला है। किसी भी ड्राइवर भाई से अगर कहीं पे भी गाड़ी टच हो जाती है तो 10 साल का सज़ा है और 5 लाख रुपए जुर्माना है। तो भाइयों, आप लोग ध्यान से गाड़ी चलाना और इस कानून के आने से पहले बहुत ही सेफ्टी गाड़ी चलाना, क्योंकि भाई ये कानून लागू होने वाला है जल्दी। तो इसीलिए सारे ड्राइवर भाइयों को हाथ जोड़ के रिक्वेस्ट है। मैं भी एक ड्राइवर हूँ, मैं भी इस टाइम गाड़ी में बैठ के वीडियो बना रहा हूँ। इसीलिए आपको हाई होप यही समझाना चाहता हूँ कि आप भी ध्यान से चलाएं गाड़ी कृपया करके। तो इसीलिए ड्राइवर भाइयों को मेरा नमस्कार।